sure you must be excited. Your film is releasing on the 25th of August now. What do you have to say? What memories do you have with it? Memories is like, it was wonderful working with Bhapita. You were so encouraging. We had some great times together. He was like a friend. He used to share his Bengali sweets with us. He was very encouraging, as he basically, the memories I have with him is that he used to encourage the newcomers, and it was very, very easy to speak to him and just pick up the phone and call him, and he would always be there for you. That's that. आपने फिल्म में extensively बड़ा very very I think you know, for a lead actor, this film is like a dream, because you know, we've seen the trailer and you've done extremely well. What do you have to say about, you know, the whole film, because it was a different subject, lovely songs? It was a great experience working in the film, it was fun to work because the songs are so good. The Dada gave the best music, I think, you know, for this, and he sung himself. He sung a couple of songs himself. He's even performed in the film, so it was a great experience. Apache Indian Boy George. Yeah, I mean, they are like all legends, and so is Dada. So it was wonderful working with them. So कुछ ऐसी memories के साथ आप share करना चाहेंगे जो film shoot की, you know, you Shatabdi Roy से Poonam Jhawar is there with you in the film, you know, while shooting, anything that you would like to share with the audience now? You're going to be watching the film after so many years, you know, times have changed, things have changed. I know. So the memories was, in fact, the interaction with Apache was great because he was a superstar then. In fact, he's even famous now. But Apache was very humble, and definitely he came on the sets, and the vibrations were like amazing, and he was like, he comforted us all. We had worked with him, I had a song with him, we had some scenes together, but such a great star at that time, even now, but yeah, he really comforted us all. So कुछ एक ऐसा कुछ incident आप share करना चाहेंगे while shooting with Jaya ji or with, you know, any of the crews or your own, you know, that you would like us to know? Incident, okay, so we were shooting at in Sikkim, and Shangu Lake, I think, yeah, and so on our way back, we packed up. It was snowing, and there was an avalanche, and luckily we got saved, and the car in front of us, in which I think there was Manmohji and Birbal, the actors, we could hear some sound coming from the snow. So me and Inai ji were like, kuch awaazein aa rahi hain, you know, let's just try and help. So we start you know, getting the snow off the car, and then we see two faces, and that was Manmohji and Birbal. So luckily we were saved. And then the army came there, it helped us. Dada was coming in the back car, so in fact the army came with the ropes and got us down, and then they gave us a shelter to stay, and that was the coldest night. I was freezing. We didn't have so much of clothes. We were not expecting -7 and -10 degrees, but the army was a great help. So that's one memory I can never forget. आप फिल्म इतने सालों बाद रिलीज हुई है, क्या मैसेज देना चाहेंगे ऑडियंस को? यू नो, व्हाट आर योर एक्सपेक्टेशंस? हाउ इज द फैमिली रिएक्टिंग? यू नो, आई एम श्योर दे मस्ट बी एक्साइटेड. एवरीबॉडी इज या, वी आर लाइक रियली पॉजिटिव अबाउट द फिल्म, एंड वी आर होपिंग एवरी पर्सन होप्स व्हेन ही वेक्स अप इन द मॉर्निंग के टुडे इज अ ग्रेट डे, टुडे इज अ गुड डे. सो आई एम जस्ट एक्सपेक्टिंग के गिव योर लव फॉर भपिता. इट वॉज हिज लास्ट विश फॉर दिस फिल्म टू रिलीज. And he made it with a lot of passion, he made it with a lot of love, and that's it, just love him. Siddharth, what is unusual about this love story? What is unusual? I think all love stories are unusual. Because there can't be a usual love story. So unusual is, it's a love triangle, and I'm sure you're going to watch it now, so you will get to see what I'm talking about. But every film in
Indian cinema. They want to make it something different, and this is a bit of a different film. Obviously, adaptations from here and there, but I'm sure you would want to watch it now, and then you can tell me what was so unusual. पपीता का म्यूजिक है, पपीता खुद भी है फिल्म में, तो म्यूजिक कैसा है और क्या यूएसपी रहेगी फिल्म की आपको लगता है पपीता के होने से? दादा का म्यूजिक है तो फिर कैसा, मतलब आप सोच ही सकते हो कि कितना अच्छा होगा. एंड ही यूज टू कनेक्ट विद द मास्टर्स ऑल्सो. ये डिस्को किंग रह चुके हैं और क्लासिकल भी इतना किया है इन्होंने. इनफैक्ट इंडियन फिल्म इंडस्ट्री का म्यूजिक ही चेंज किया है बाई गेटिंग डिस्को. So I think Dada is kind of an international fame because he's famous all over, right from Jimmy Jimmy to his songs like Chalte Chalte from that film. And so Dada has been a versatile musician and he's famous worldwide. एक वक्त था बॉलीवुड में खासकर लव स्टोरीज ही बनती थी, सक्सेस का फॉर्मूला था, पर अब वक्त पूरी तरह से बदल चुका है, लोग बहुत नए नए एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हैं. आपको लगता है ऐसे दौर में लव स्टोरी आज की जनरेशन पसंद करेगी? ऑफ कोर्स, लव स्टोरी तो एवरग्रीन होती है हर, मतलब इवन द टीनेजर्स पहले तो दे फॉल इन लव, एंड आई डोंट थिंक एनीथिंग इज स्ट्रॉन्गर देन लव. वॉर तो चलो ठीक है, झगड़ा तो ठीक है, बट आई थिंक लव कॉन्कर्स इट ऑल. आपके कैरेक्टर के बारे में कुछ रोशनी डालेंगे? कैरेक्टर ओके, तो नॉर्मल गाय, ही हैज सम इश्यूज, कुछ प्रॉब्लम्स, बट जो भी हैं वही रोमांटिक हीरो. आई थिंक यू शुड वॉच द फिल्म फॉर दिस. रब का शुक्रगुजार हूँ कि फिल्म आ रही है. और सबसे दूसरी बात यह है कि दादा मेरे हमेशा फेवरेट रहे हैं और मैं दादा का फेवरेट रहा हूँ. अब मैं दादा का फेवरेट क्यों हूँ, आई जस्ट डिस्क्लोज लिटिल बिट. माय गुरु मिस्टर बापू, वो मेरे मोहब्बत, मेरा धर्म, दिल जला, प्रेम प्रतिज्ञा, प्यारी बहना, एंड आई वॉज एसोसिएट विथ हिम. एंड दादा का ही म्यूज़िक था तो दादा के साथ मेरी एक रैपो था. दादा ने मुझे प्रॉमिस किया था जब मैंने प्रकाश मेहरा जी की फिल्म साइन की थी 94 में, उसके बाद में उन्होंने कहा था जब मैं फिल्म बनाऊँगा तो आपको ही लूँगा. तो दादा ने मेरे साथ बैठ के स्क्रिप्ट शेयर किया, फिर हम लोगों ने उस पर काम किया. हम लोग लोकेशन देखने गए लंदन, सिक्किम वगैरह. जब हीरो की बात आई तो मैंने कहा कि सिद्धार्थ इज़ माय गुड फ्रेंड, सिद्धार्थ से बेटर चॉइस नहीं हो सकती है. एंड इस तरह हमने इस फिल्म की शुरुआत की. शूटिंग जब हुई बहुत बड़े लेवल पे हुई थी, हैव यू नो इंटरनेशनल सिंगर्स लाइक अपाची इंडियन बॉय जॉर्ज, जो बहुत रेयरली हिंदी फिल्म्स में कभी हमने देखे हैं, गिवन देयर लेंथ ऑफ देयर वॉइस. सो जो म्यूजिक का सेटअप था बहुत बड़ा सेटअप है, ब्यूटीफुल सॉन्ग्स. सो क्या क्या रहा दादा का, क्या टेक रहा व्हाइल मेकिंग म्यूजिक? मैं आपको बिल्कुल क्लियरली बताना चाहता हूँ, आई वॉज प्रेजेंट इन लंदन जब दादा गाना रिकॉर्ड कर रहे थे. तो मुझे लगा कि महबूब स्टूडियो की तरफ बहुत बड़ा स्टूडियो होगा और वहाँ पर बॉय जॉर्ज साहब का गाना रिकॉर्ड होगा और अपाची इंडियन का गाना रिकॉर्ड होगा. लेकिन जब हम पहुँचे तो 10x12 का एक कमरा था, सिर्फ दादा थे और दादा के बेटे जो पप्पा हैं पप्पा थे और सिर्फ बॉय जॉर्ज अपाची थे. इन चारों ने मिलकर पूरा दादा ने कंपोज करके गाना लाए थे मुंबई से. और बॉय जॉर्ज सो नाइस, और आए दो ही टेक में गाना उन्होंने ओके कर दिया. और वो दादा को इतना मानते हैं, हम शायद इंडियन ये नहीं जानते हैं कि फॉरेन में दादा की कितनी वैल्यू है. इसीलिए से पहली पिक्चर में भी समंता फॉक्स को लाया था उन्होंने और इस फिल्म में भी अपाची इंडियन एंड बॉय जॉर्ज को लाया है. सर जो लव स्टोरी दीवानों की जो है, इसमें किस तरह से गाना रहेगा, या रोमांटिक गाना रहेगा या सैड सॉन्ग रहेगा, इसके बारे में बताइए. देखिए क्या है, लव तो बाप बेटी के साथ होता है, भाई भाई के साथ होता है, माँ बेटों के साथ होता है, हस्बैंड वाइफ के साथ होता है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के साथ होता है. प्यार तो है, प्यार है तो जीवन है, प्यार नहीं तो जीवन नहीं. तो लव स्टोरी दीवानों की में भी कुछ दीवाने ऐसे हैं जिनकी ये लव स्टोरी है. और ये फिल्म सिर्फ रोमांटिक ही नहीं बल्कि बहुत ही टियर जरकर इमोशनल फिल्म है. एंड जो जया प्रदा जी ने रोल किया है सिराज के साथ में, उनकी जो रैपो है, उनकी जो अंडरस्टैंडिंग है, जो केमिस्ट्री है, दैट वाज फैंटास्टिक. आप देखेंगे फिल्म तो आपको पता चलेगा. सर आपको कैसे एक्सपीरियंस रहा सर लव स्टोरी दीवानों? सर एक्सपीरियंस का जहाँ तक ताल्लुक है, आई हैव बीन वर्किंग सिंस लास्ट डेकेड. आई वर्क विद राकेश रोशन सर, विद खुदगर्ज खुन भरी मांग, किशन कन्हैया, काला बाजार, खेल किंग अंकल. आई वर्क विद मुकुल आनंद सर, विद खुदा गवाह एज एसोसिएट डायरेक्टर, एंड आई मेड दिस फिल्म
सो एवरी स्टेप इज अ गुड स्टेप एंड बपीदा एंड बपीदास इंटायर फैमिली इज अ फैंटास्टिक, ऐसा लगने दिया। एक चीज़ में भी उन्होंने इंटरफेयर नहीं किया, मैंने जो चाहा वो मुझे मिला, बेस्ट कैमरा, बेस्ट फोटोग्राफर, बेस्ट एडिटर। माय एडिटर इज गेटिंग अ 2 फिल्म फेयर अवार्ड, मिस्टर संजय वर्मा फ्रॉम खून भरी मांग एंड किशन कन्हैया, और माय कैमरामैन इज फ्रॉम यशराज फिल्म। सर टाइटल यही क्यों रखा गया, लव स्टोरी दीवानों? सर इसमें कुछ दीवानापन भी है ना, दीवानापन ऐसा होता है जिसको डिस्क्लोज नहीं बल्कि देखने से पता चलेगा कि दीवानापन है या नहीं। और लव करने वाले, प्यार करने वाले तो दीवाने होते हैं, जब तक दीवानगी नहीं होगी तो प्यार कहाँ से आएगा साहब। सर आपसे क्वेश्चन है, सर आपसे क्वेश्चन है, किस तरह से आप जो है इसमें आपको अच्छा लगता है, किस तरह से आप दीवाना होते हैं? सर देखिए जहाँ तक काम का ताल्लुक है तो इमोशन हर एक में भरा हुआ है। आप एक्शन फिल्म भी देख लीजिए, यू सी पुष्पा, यू सी अनदर फिल्म्स, यू सी गदर, सी सब फिल्मों के अंदर क्या है, लव है, इमोशन है। तो बींग ए ह्यूमन बींग इमोशन तो पहले चाहिए, इमोशन के बगैर यू कैन नॉट मूव, यू नेवर बी अ लाइक अ ह्यूमन बींग। जर्नी वी वर वेरी वेरी इजी टू कम्युनिकेट एंड ही टू एक्सप्लेन द सीन्स एंड ही न्यू द पल्स ऑफ द फिल्म, सो इट वॉज वेरी इजी टू कम्युनिकेट विद दिनेश जी बिकॉज वी वर फ्रेंड्स ऑल्सो, सो बहुत अच्छा रहा और बहुत कंफर्टेबल रहा। जयप्रदा जी भी आई मीन ऑफ शी इज सो प्रिटी, द मिनट आई शुड सी आई वाज लाइक ओह माय गॉड दिस इज ब्यूटी, या बट शी हैपेंड टू बी माय सिस्टर। या सो हाउ इज यू नो एनीथिंग दैट वुड लाइक, ओह शी इज सो स्वीट, सो डाउन टू अर्थ, शी इज लाइक वेरी फ्रेंडली, शी मेक्स यू कंफर्टेबल, इवन इफ यू आर बिट नर्वस देन शी विल कंफर्ट यू एंड शी विल बी लाइक कम ऑन लेट्स रिहर्स एंड लेट्स डू द सीन, यू नो शी इज वेरी स्वीट, वेरी हंबल। Messages, yeah. Please shower your love on Bapidas film, his music, and the disco king as we all know him as. But हम एक ही चीज़ कहना चाहेंगे इस फिल्म के बारे में to the audience कि ये फिल्म है जो बपीदा ने बहुत दिल से बनाई है, हम चाहते हैं कि आप थिएटर तक आएँ और इस फिल्म को देखें तो हमें बहुत खुशी होगी, बहुत बहुत शुक्रिया। स्क्रिप्ट के साथ में मर्ज होती है और जिसको गाने में भी काफ़ी कुमार शानू साहब, अलका याग्निक, रेमा लहरी, बप्पा लहरी, अरुण बख्शी और उदित नारायण सब लोगों ने गाया है, आपको बहुत अच्छा लगे। गाने अलग अलग राइटर ने लिखे। जी हाँ जी हाँ जी हाँ, थैंक यू सो मच, थैंक यू, थैंक यू। बाकी का देखा गया है, क्या कहेंगे गोविंद जी, आपसे शुरुआत करेंगे। मैं एक ये दादा का सपना था, किसी कारण से रिलीज नहीं हो पाई थी, कोविड में भी हम लोग पहले इसका प्लान कर रिलीज करते हैं पर ऐसा हादसा हुआ कि मतलब उसका तो कोई जबो नहीं है। फिर एक हम लोगों ने सोचा कि कैसे भी इसको रिलीज करना है, फैमिली का एक प्रोजेक्ट था, दादा की बहुत यादें जुड़ी थी इसमें और मतलब बहुत लोगों की यादें, बहुत लोग साथ में हैं इसमें, तो इसलिए मैंने एक प्लान किया कि कैसे भी एसआरजी फिल्म जो हमने बनाया अभी प्रोडक्शन जो पहला फिल्म हम दादा वाला फिल्म रिलीज करेंगे, तो इसलिए इसको स्टार्ट किया। नमस्कार, आज बहुत ही इमोशनल डे भी है और बहुत ही खुशी का दिन भी है कि डैडी का बहुत मेहनत है ये पिक्चर के पीछे, उनका म्यूज़िक बोलो आप, शूटिंग बोलो, और इतने दिन का मेहनत आज हम लोगों को दिखा रहे हैं। एंटरटेनमेंट, ही इज़ अ गॉड ऑफ एंटरटेनमेंट, और बहुत ही मेहनत से उन्होंने ये पिक्चर बनाया था, और फर्स्ट टाइम तो रॉक डांस में समांथा फॉक्स को लाए थे, पर ये पिक्चर इतनी स्पेशल है क्योंकि दो इंटरनेशनल स्टार्स है, अपाची इंडियन एंड बॉय जॉर्ज, जो दादा ऑलवेज अहेड ऑफ टाइम थे और वो ऑलवेज कुछ नया पढ़ लाते थे अपने म्यूज़िक में, बोलिए अपने मूवीज़, अपने ट्रेलर्स, अपने म्यूज़िक वीडियोज़, एल्बम्स में, ही वॉज अ डिफरेंट लेवल ऑफ पर्सन एकदम ही, और अपने ये पिक्चर में भी उन्होंने बॉय जॉर्ज और अपाची इंडियन को लाया फॉर अ डिफरेंट एक अलग नयापन लाया ये पिक्चर में,
और ओ चाची जो अपाची इंजन ने गाया है गेस्ट अपीयरेंस है बॉय जॉर्ज, और ये पिक्चर खाली सिक्किम और गैंगटॉक और इंडिया में नहीं पिक्चराइज हुआ है, ये लंदन में भी हुआ है, तो बहुत जगह में ये शूट हुई है, हाँ शूट किए हैं, और बेसिकली रोमांटिक सिंपल रोमांटिक म्यूजिकल है, म्यूजिक बहुत स्ट्रॉन्ग है इस पिक्चर का, और दादा ने खुद गाया है, अलका दीदी ने गाया है, और अलका दीदी दादा सुनीति एंड बॉय जॉर्ज ऑफ कोर्स अपाची इंडियन, तो शानू कुमार शानू जी, तो बहुत ही अच्छा मूवी है, सिंपल मूवी है, पर कुछ सर्कमस्टेंसेस के लिए हम लोग रिलीज़ नहीं कर पाए तभी, क्योंकि बहुत कुछ आया गया एंड चेंजेस, लाइफ इज़ फुल ऑफ चेंजेस, रोलर कोस्टर है जब समय आता है जब वही वही, और कोविड के टाइम में भी जब लॉकडाउन के टाइम में दादा ने डिस्कस करते थे कि गोविंद ये पिक्चर चलो हम लोग रिलीज़ करते हैं कैसे भी करके, मेरे को रिलीज़ करना है, मेरे इतने अच्छे म्यूज़िक लोग देखे उसको अच्छा एंटरटेन करे लोगों को, तो उसके बाद तो ऐसा बड़ा मिसअप हो गया कि हमने कभी सोचा ही नहीं कि ये दिन इतना जल्दी आ जाएगा, तो अभी भगवान की मर्जी है एनीवे, तो हमने सोचा कि अभी जब थोड़ा बहुत सब कुछ ठीक ठाक है तो वाई नॉट हम रिलीज़ करें और दादा के ड्रीम्स को, दादा के अधूरे सपने को हम पूरा करें। कोई ऐसा वाक्य है दादा का शेयर करना चाहेंगे इस फिल्म को लेकर जो? हाँ वाक्य बहुत है, हाँ बहुत सारे वाक्य हैं। दादा इस फिल्म को लेकर क्या? मैं तो पूरे शूटिंग में ही थी क्योंकि मैं बहुत यंग थी तभी, तो आई वॉज इन टू द प्रोडक्शन और दादा के साथ ही थी, हर एक सीन में मैं काम कर रही थी, आई वॉज सीइंग द प्रोडक्शन, आई वॉज रनिंग अराउंड, यू नो हाउ इट इज़, इट्स हार्ड वर्क टू मेक अ मूवी, तो इसमें उनका बेसिकली ये था कि उनका म्यूज़िक जो उनका मेन पावर है ये पिक्चर का, और ऑफ कोर्स द स्टोरी, स्टोरी में भी उनका बहुत बड़ा हाथ है, उन्होंने स्टोरी भी बहुत ही इमोशन, आप जब मूवी देखोगे तो आपको लगेगा कि कहीं ना कहीं इमोशंस आर वेरी स्ट्रॉन्ग इन दिस मूवी, और म्यूज़िक बहुत स्ट्रॉन्ग है एंड आइटम सॉन्ग्स है दो, और एक अपाची और बॉय जॉर्ज का, दादा ने खुद भी एक प्रमोशनल वीडियो किया था, गाएंगे वो गा रहे हैं, आप देखोगे वो मूवी में रोलिंग टाइटल में है। दादा का जो दिल है डिस्को वाला का इसमें है? हाँ है ना, क्यों नहीं, अरे भाई वो तो है ही, पहचान है जिंदगी, ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स, जैसे वो बॉय जॉर्ज का गाना है, रात रात भर नींद ना आए महबूबा की याद सताए, सो ही स्टार्ट्स विद अ दोहा विद अ रोमांटिक एंड व्हेन विल यू लर्न From your tears and your sufferings, boy George Khanna. So he bought the Doha folk, the mellow, the Indian folk, jisko hum bol Sufiana, with boy George ko laaye. So aap jab sunoge gaana, aapko lagega ki kya dada ka creation aur kaise wo laaye itne sundar tarike se. मेरे साथ दादा का मेमोरी हमेशा ही, जब भी बैठते थे मैं दादा तो कुछ ना कुछ नए प्लान करते थे, कैसा भी मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं, अभी मैं जैसे ये फिल्म से रिलेटेड दादा बोलते हैं गोविंद जी बहुत पहले उन्होंने एक फिल्म बनाया है एसवी फिल्म में उन्होंने और रिलीज हुई है लॉकडाउन से, उसमें एसवी फिल्म मतलब एस मुखर्जी साहब की वाइफ मतलब और दादा की मदर, तो दोनों के नाम से एस वी मुखर्जी एस वी फिल्म बनाया, तो उनकी बहुत इच्छा रही, पर दादा इतने बिजी रहते थे कि फिल्म बनाने में टाइम नहीं दे पाते थे, ये पहला फिल्म हिट हुआ अच्छा हुआ पर उन्होंने प्लान किया दूसरा फिल्म, पर किसी कारण से कहीं ना कहीं तो बोले गोविंद मेरी इच्छा है पर मैं इसको कम्प्लीट नहीं हो पाती कोई भी, तो बोला अभी गोविंद तुम आ गए तो अपन अब सब कम्प्लीट करते हैं, तो फिर भी किसी कारण से होता है ना डिले ले, फिर भी बहुत सारे प्रोजेक्ट किए दादा ने हम साथ में, जैसे स्लिम स्टार्स किए, बहुत लोगों के लिए गरीब लोगों के लिए बहुत काम करने की इच्छा रखते थे, ये सारी बहुत सारी यादें हैं, यू नो लाइक जैसे दिन निकलते गए देन एक के बाद देखे सन ही इज सिंगिंग एंड शोज एंड ऑल, तो इतना देन कोविड आ गया तो वो एक है, देन उनका तबीयत थोड़ा हेल्थ डिटोरेट हो गया, तो भी कुमार शानू यस, सो यू नो इट्स टाइम देन वेल फर्स्ट इमोशन तो ये था कि ये पिक्चर तो ज़रूर हम रिलीज़ करते हैं आज नहीं तो कल, पर
दादा नहीं रहेंगे साथ, ये कभी नहीं हम लोगों ने सोचा भी नहीं, इतनी जल्द ये दिन हम लोग को देखना पड़ेगा। एंड ही विल लीव अस एंड गो सो सून, ये तो हमने कभी सोचा ही नहीं कि हम रिलीज करेंगे, पर जिनका सब कुछ है, एक एक चीज उनका है, वो ही नहीं रहेंगे। सो दिस इज व्हाट लाइफ इज ऑल अबाउट एंड यू नो वी शुड लर्न फ्रॉम सच थिंग्स दैट यू नो दिस इज व्हाट इट इज। मतलब ये फर्स्ट इमोशन है कि वी रिग्रेट, वी ही इज देयर, हमारे साथ ही है, उनका आशीर्वाद है साथ में, हमारे साथ ही है। पर एक होता है ना, एक उनका प्रेजेंस इज इक्वल टू क्रोज ऑफ पीपल, ही इज ही, हिज प्रेजेंस नोबडी कैन टेक, कोई ले नहीं सकता उनका जगह। एंड सेकेंड है कि दैट उन्होंने बहुत मेहनत किया है ये पिक्चर में, और मतलब ही इज अ किंग, वो राजा जैसी रॉयल लाइफ लीड किए है, पर एज अ प्रोड्यूसर शूटिंग में जाना, शूटिंग के ताम झाम झेलना, देन सेट देखना, देन कोई कुछ बोलता है, इज नॉट यूज टू दैट ना, दादा कभी तो यूज टू नहीं थे। तो ऑफकोर्स वो सब बहुत मेहनत, टेंशन बहुत लिया है, बट ही वॉज वेरी काम, ही नेवर शोड कोई, ही वॉज अ वेरी काम पर्सन, और सब कुछ अच्छे से संभाल लेते थे। स्टार कास्ट की बात करें, कौन कौन है इसमें? इसमें जया प्रदा जी है, एंड सिद्धार्थ धवन, एंड बोरी जॉर्ज, अपैची इंडियन, शताब्दी रॉय, राजेश जौहरी, पूनम झावर, और ये सब भाई बहन। इमोशनल स्टोरी है, बहुत ही इमोशनल, एंड वेरी गुड म्यूजिक एंड वेरी गुड लोकेशन। आप हम लोग ने शूटिंग किया है गैंगटॉक छांगू लेक में, जहाँ वो मैं तो थी डैडी के साथ, हम लोग एक बार फंस भी गए लैंडस्लाइड में, बहुत कुछ हंगामा हो गया था, और आर्मी लोगों ने हम लोग को बहुत हेल्प किया था शूटिंग के दौरान। एंड आई रियली सल्यूट एंड थैंक, बिग थैंक यू टू फौजी पीपल एंड द आर्मी पीपल देयर इन गैंगटॉक एंड सिक्किम, छांगू चाइना बॉर्डर में हम शूटिंग कर रहे थे। तो ये गाना जो है दीवाना हूँ मैं तेरा, आप देखोगे ऐसा लगेगा आप स्विट्जरलैंड में हो, पर इट इज़ इंडिया, इट इज़ आवर इंडिया, एंड वी आर सो प्राउड ऑफ इट। एकदम वाइट इसमें, जहाँ वो रोमांटिक गाना है, ब्यूटीफुल लोकेशन है, एंड शिलीगुड़ी जलपाईगुड़ी, दादा का गांव ही है वो, ही इज़ फ्रॉम शिलीगुड़ी जलपाईगुड़ी। तो हम लोगों ने पूरा वो टी बगान और जो चाय पत्ती का जो खेत है उसमें हम लोगों ने शूटिंग किया था। सो बहुत मेमोरीज है। थैंक यू। दीवाना हूँ मैं तेरा, मेरी धड़कन पे पहरा तेरा, हो दीवाना हूँ मैं तेरा, मेरी धड़कन पे पहरा तेरा, चुन लिया है लाखों में जिसे, आपकी वो सूरत है, मेरी धड़कनों की सनम तो पहली जरूरत है। विद अपाची एंड थैंक यू, थैंक यू सो मच, विद अपाची एंड international masala, jo dada was always, he is an international world famous man, so he always had that touch ki mere picturon mein kuch ek alag sa ek hatke hona chahiye for the Indian public, and he did it always. अभी SRG में एक नया फिल्म रेडी है, वो अभी सितंबर एंड में हम लोग रिलीज करने का प्लान कर रहे हैं, उसका नाम है हम तुम्हें चाहते हैं। उसके बाद एक अक्टूबर या नवंबर में फिर एक दूसरा फिल्म भी रेडी है, वो मराठी फिल्म है, उसका टाइटल है सुधागढ़ 07। वो एकदम एक्चुअल नेचुरल आर्टिस्ट के ऊपर डिपेंड है, दोनों ही अच्छी चीज़, इंटेलेक्चुअल मूवी, दैट इज आर्ट मूवी, इसे बोलते हैं, दोनों मूवी रेडी है। रेगो इज ओनली 13 ईयर ओल्ड, 13 साल का है, एंड उसका फर्स्ट एल्बम बच्चा पार्टी, एज यू नो इज अ सारे गामा आर्टिस्ट, एंड ही गॉट ऑडिशन बाय द सारे गामा एंड चोज विद एन एल्बम, एंड 5-6 मिलियन उसका फर्स्ट एल्बम में हुआ है, एंड ही हैड अ वेरी गुड, पीपल लाइक्ड हिज सिंगिंग, हिज स्वैग एंड द वे ही सिंग्स, एंड ऑफकोर्स द लुक्स ऑफ हिज दादा ऑल्सो, ही हैज हिज दादू, सो ही इज डूइंग वेल, ही इज स्टिल लर्निंग, अभी बहुत लर्न कर रहा है, और करता रहता है मेहनत,
एंड अभी ये हम तुम्हें चाहते हैं में ही इज डन डेब्यू एज अ प्लेबैक सिंगर. आप देखोगे तो बहुत मजा आएगा. गाना एकदम एंटरटेनिंग है. द सॉन्ग इज ऑलमोस्ट लाइक बम्बई से आया मेरा दोस्त एंड इट इज शॉट वेरी वेल. और ये एक इतिहास में है. मैं बोलना चाहती हूँ पूरे प्रेस को कि मीडिया को कि ये फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि दादा के म्यूजिक में रेगो ने गाया है, मतलब ग्रैंड फादर के ट्यून में ग्रैंड सन ने गाया है. सो दैट आई थिंक इन द हिस्ट्री होगा फिल्म इंडस्ट्री में कि ग्रैंड सन इज सैंग सो यंग 13 ईयर ओल्ड ही सैंग राजपाल यादव जी के ऊपर. इस कॉमेडी पूरा मसाला वाला गाना है, एंटरटेनमेंट गाना है, जनता गाना है, एकदम मस्त गाना है, बहुत ही उमदा गाना है. उसने गाया भी बहुत अच्छा है. तो बस मैं चाहती हूँ कि आप लोग आशीर्वाद दें रेगो को और हम एसआरजी फिल्म्स के सपोर्ट करें एंड वी आर लुकिंग फॉरवर्ड फॉर एंटरटेनिंग पीपल और दादा का लेगेसी आगे लेके जाएं और रेगो को आशीर्वाद दीजिए. अभी बहुत सीखना बाकी है, बहुत आगे जाना बाकी है. कर रहे हैं. लव स्टोरी दीवानों की रिलीज हो रही है, क्या उम्मीद है आपको? वेल उम्मीद तो बहुत ही पॉजिटिव है क्योंकि मुझे अभी ऑलरेडी इतने फ़ोन कॉल्स आए दादा के फैंस ऑल ओवर द वर्ल्ड, न्यूयॉर्क से भी, कि वी आर मोस्ट अवेटेड फिल्म, यू टू सी लव स्टोरी दीवानों की. क्योंकि फैंस तो सब जानते हैं ना कि ये पिक्चर रिलीज नहीं हुआ है, ऐसा हुआ है, वैसा, दे नो एवरीथिंग अबाउट हिम. तो आई एम श्योर दैट पिक्चर अच्छा ही होगा एंड अच्छा चलेगा एंड दादा के म्यूज़िक फैंस लोग जो है जो उनको रिस्पेक्ट करते प्यार करते दिल से, तो उनको उनके लिए है एक गिफ्ट है. जाते जाते भी एक गिफ्ट देके गए हैं. yes. और दिस इज़ जस्ट अ प्यार एंड रिस्पेक्ट फॉर आवर फादर. देर इज़ नथिंग फॉर एनी बिजनेस टू एनी थिंग, यू नो वी डोंट नीड दैट. गॉड इज़ बीन वेरी काइंड टू हैव अ फादर. डैडी जैसे डैडी मिला है, भगवान है हमारे, खाली मंदिर छोड़ के चले गए हैं. पर द थिंग इज हम उम्मीद करते हैं कि सबको अच्छा लगेगा उनकी आवाज़, उनकी एक मेमोरी, अगेन बैक टू दैट थिंग, यू नो व्हाट आई मीन. बहुत अच्छा म्यूजिकल, बहुत अच्छा है, वेरी गुड. अभी 150 सिनेमा में 150 वर्ल्ड वाइड. ये उसके बाद OTT का उसका भी ऐसा कोई खास प्लान नहीं है. अभी 150 सिनेमा में अपन हिंदुस्तान में, ओवरसीज अभी प्लान चालू है, अभी किसी से कनेक्शन नहीं हुआ है. अभी वर्ल्ड वाइड रिलीजिंग का है, पर इंडिया में 150 थिएटर में अपन रिलीज कर रहे हैं अभी उसको. उसके बाद OTT प्लेटफॉर्म जो भी जैसे बात होगा रिलीजिंग के बाद. आपको नहीं लगता कि ये फिल्म थोड़ा बहुत ज्यादा डिले हो गई है, तो आज की जो ऑडियंस है इसको पूरी तरह से एक्सेप्ट कर पाएगी, क्योंकि पूरा जमाना चेंज हो गया है कोविड के बाद से, तो इस पे आपको थोड़ा सा डर भी है कि सिर्फ इमोशंस के लिए आप लोग? कोई डर नहीं है, कोई डर नहीं है भाई. दादा का गाना कभी पुराना नहीं होता है, वो आप सुनेंगे आपको बहुत मज़ा आएगा. और फाइनेंशियल कोई लेना देना नहीं है फिल्म से. हमारा एक ही मकसद है कि इस फिल्म को रिलीज करना है और लोगों तक पहुंचाना है, क्योंकि दादा ने बहुत अच्छा काम किया है इसमें. एक ही मकसद है इसमें. थैंक यू. ये मूवी जो था ये दादू का मोस्ट अवेटेड फिल्म था. दादू हर समय कोविड का टाइम बोलते थे कि रिलीज करो दादू, ये सेम दीवाना हूँ मैं तेरा और अपाची जी के गाने सब सुनाते थे हम लोग को, और हम लोग को बहुत पसंद आया. तो हम लोग पूछे दादू कभी रिलीज कर, जल्दी रिलीज करो. एंड तो अभी फाइनल रिलीज हो रहा है एंड फाइनली द वेट इज ओवर. चलते चलते हम कर और सुनी सी लगे तुम्हें जीवन की डगर हम लौटाएंगे तुम यूं ही बुलाते रहना कभी अलविदा ना कहना कभी अलविदा ना कहना चलते
चलते मेरे ये याद रखना कभी अलविदा ना कहना कभी अलविदा ना कहना रोते हंसते बस यूं ही तुम गुनगुनाते रहना कभी अलविदा ना कहना कभी अलविदा ना कहना. Thank you. सबसे पहले तो मैं ये फिल्म इसलिए भी मेरे लिए बहुत बड़ी फिल्म है क्योंकि एक मिराकल है इतने समय बाद ये फिल्म का रिलीज होना और इनकी हिम्मत है और दादा की ब्लेसिंग है कि मैंने इतने समय में नहीं देखा कि कोई फिल्म इतने समय बाद बन के रिलीज हुआ और बहुत अच्छे तरीके से हो रही है थिएटर्स में आप रिलीज कर रहे हैं बहुत बड़ी बात है. तो सबसे पहले तो ये बात है कि इतना मिराकल है हम सब बहुत खुश हैं. उसके बाद दादा ने बहुत अच्छा फिल्म बनाया था जब तक हमने देखा था क्योंकि बाद में हम देख नहीं पाए क्योंकि दूसरा एडिट हुआ ये हुआ. लेकिन जो फिल्म बनी है जो लोकेशन है इसी सेट ब्यूटीफुल है. मैं उसमें सिद्धार्थ की गर्लफ्रेंड का रोल कर रही हूँ और फिर मेरी डेथ हो जाती है और उसके बाद शताब्दी आती है वो फिर किस तरह से उनको हैंडल करती है वो सब कहानी है. सो ब्यूटीफुल टू सॉन्ग्स आर देयर और दादा का ब्लेसिंग है और हम सब वेट कर रहे हैं कि ये फिल्म हम एटलीस्ट देख तो थिएटर में जाकर थिएटर में जरूर देखेंगे. मैंने अभी तक कोई फिल्म बहुत समय से नहीं देखी पर ये जरूर जाऊंगी. दादा का म्यूजिक हमेशा से सराहा गया और जो नई पीढ़ी आ रही है उनको भी इसके जरिए दादा के मेलोडी सॉन्ग सुनने को मिलेंगे जानने को मिलेगा क्या कहेंगे. हाँ सॉन्ग्स एवरग्रीन है मतलब ये नहीं कि 20 साल पहले ये सॉन्ग बने लेकिन वो अभी भी लगेंगे कि वो आज ही दादा ने बनाए. इतने एवरग्रीन सॉन्ग्स हैं मेलोडी बहुत अच्छी है और इन्होंने लोकेशंस पे जो शूटिंग की है बहुत अच्छा काम किया है बहुत अच्छा काम किया है. मतलब प्रेजिंग तो होना ही चाहिए कि डायरेक्टर ने जो हमारे साथ काम किया उसमें और हम तो सब एकदम बच्चे बच्चे जैसे थे लेकिन enjoying this thrill ये miracle adventures भी हो रही है goosebumps है मुझे right now. अटक गए snowfall में छांगू में landslides हो गया बहुत कुछ हुआ बहुत सारी चीजें लेकिन फाइनली जो रिजल्ट अगर कभी अच्छा आता है तो उससे बड़ी कोई चीज ब्लेसिंग नहीं होती है. सो दैट इज व्हाट इज इंपॉर्टेंट नाउ. आपकी कैरियर की शुरुआत जी एक भाभी टाइप वाले रोल से हुई थी उसमें डोंट कॉल इट बोल्ड रोल है इस तरह का रोल नहीं डोंट कॉल दैट मोहरा भाभी. ओके मैं बच्ची थी बच्ची को साड़ी पहना देंगे तो भाभी नहीं बन जाएगी. बट आई हैड अ वेरी स्वीट इंडियन रोल और इसमें भी मैं वेस्टर्न हूँ और मैं एक एरोस्टेस हूँ और वो जब अपने काम पे जाते हैं वहीं पर उसका क्रैश होता है. बट जो मैं हूँ जो मैं थी उस वक्त वो मैं इस फिल्म में हूँ क्योंकि मुझे बनाया नहीं गया कि आप साड़ी नहीं. मैं एक बात कहना चाहूँगा पूनम के रोल के बारे में. दादा ने जब इस पिक्चर की कहानी को पेंट किया था तो उन्होंने कहा था कि इसकी कहानी की शुरुआत जो है ना एक ऐसी लड़की से करेंगे और उस लड़की की थ्रेड के साथ में जब हीरो का रोमांस डेवलप होगा और वो एक दिन उसको लेकर अपनी बहन के घर जाएगा स्टेइंग इन द लंदन. तो वो सिचुएशन जब चल रही थी तो इनके रोमांटिक गाना था बहुत ही ब्यूटीफुल सॉन्ग है इनका कि मेरी पहली तमन्ना तुम हो मेरी दूसरी तमन्ना तुम हो मेरी तीसरी तमन्ना तुम हो मेरी आखिरी तमन्ना तुम हो. वो तमन्नाओं के बीच की इनका जो लेके चले थे और एक पॉइंट के ऊपर ये वापसी नहीं पहुंची तो हमारे जो हीरो साहब थे उनके दिल पे सदमा पहुंचा और उसके बाद में फिर बहन और भाई का जो इमोशन ट्रैक चला है फिर वो कहानी आगे बढ़ती चली गई और बीच बीच में इनके जो फ्लैशेस आते थे वो कहानी को और आगे बढ़ाते थे. तो शी डन अ वेरी गुड जॉब इन द फिल्म. ये हैप्पी एंड सेंटिमेंटल टुडे मुझे निदा फाजली साहब का एक शेर याद आ रहा है सीधा साधा डाकिया जादू करे महान एक ही थैले में लिया आंसू और मुस्कान. टुडे वी डोंट हैव बप्पी लहरी बट आई थिंक हिज ब्लेसिंग्स एंड हिज एंटायर गॉर्जियस एंड टैलेंटेड फैमिली इज मेमोराइजिंग हिज कॉन्ट्रीब्यूशन टू द वर्ल्ड. वी ऑल नो बप्पी दा राइट फ्रॉम द चाइल्डहुड. ही बिकेम वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर म्यूजिक डायरेक्टर इन रशिया. आई एम अ डिस्को डांसर इज रेज इन रशिया इवन नाउ. सो दिस इज एक्सेप्शनल अचीवमेंट ही गॉट. He did not compromise with his principles. He filed a case in United States, and I think he won $500 million award
which is first time that Westerns are plagiarizing Pakita. और मुझे लगता है इसमें लव स्टोरी दीवानों की ये बहुत दिनों से जू थी, इसमें अपाचे इंडिया और तमाम ऐसे ऑनसॉम्बल है जो मैं समझता हूँ कि मैजिकल एंड म्यूजिकल एक्स्ट्रा वैकेंसा आपके सामने आने वाला है. इसमें सिद्धार्थ धवन जो कि मेरी फैमिली है, आई एम वेरी प्राउड दैट आई एम पार्ट, आई एम वॉचिंग दिस फिल्म एंड आई बीन रियली वेटिंग फॉर दिस फिल्म एंड आई मस्ट अपील एवरी वन गो एंड वॉच दिस फिल्म. दिस इज द ट्रीट ऑफ म्यूजिक बिकॉज इट्स अ ग्रेट परफॉर्मेंस ऑफ बॉय जॉर्ज अपाचे इंडियन and the king of disco popularity. I wish all the best. Thank you very much. Disco ko gaane wale zarmdata hai Bappi da, kya kehna chahiye disco ke bare mein? Dekhiye Bappi da jo hai pioneering, hamesha unhone pioneering work kiya. Unka jo bhi gana hai wo main samajhta hu ki logo ke zaman par bilkul jaise makhan ki tarah se melt hota hai, it was like that. He created an impact aur abhi tak unka koi replacement aaya nahi hai aur main guarantee karta hu jo sur unhone lagaye uska koi replacement nahi. Jaise inhone kaha कि उनका ना तो कोई रिप्लेसमेंट आएगा ना होगा. आई थिंक ही इज इटर्नल, ही इज इमॉर्टल एंड ही विल रिमेन इन हार्ट फॉर ऑल द टाइम्स टू कम. थैंक यू. पुराना एक वाक्य शेयर करेंगे पप्पी दा के साथ. मैं हमारे मित्र हैं बीच में कॉमन शुभी मुखर्जी, हम उनके घर में गए और उन्होंने इतने प्यार से, मतलब मुझे लगा ही नहीं कि इतने बड़े म्यूजिक डायरेक्टर के साथ मैं बैठा हूँ. सच ए हम्बल मैन एंड ही सैंग विद ए स्मॉल रिक्वेस्ट. आई थिंक ही वॉज इंस्टीट्यूशन, ही वॉज नॉट ए जस्ट एन ऑर्डिनरी मैन. He was blessed by the divine, and no wonder such magical voice can only come when you are blessed by the divine. And he was a wonderful man. Yes. Running project? Of mine. अभी मेरी दो फिल्में आ रही हैं. Red आ रही है and एक चल रही है already. Tikku Veli Cheru and 2-3 more in the pipeline. Thank you, sir. Thank you. इट्स अ वेरी स्पेशल डे क्योंकि बापीदा की म्यूज़िक तो हमारे कानों में हमेशा गूंजते रहते हैं तो आज ये जो ओकेशन है तो वेरी वेरी स्पेशल ओकेशन फॉर मी क्योंकि ही इज़ द वन एंड ओनली पर्सन हु हैज़ क्रिएटेड सच ह्यूज फैन बेस ऑल ओवर द वर्ल्ड थ्रू हिज म्यूज़िक थ्रू हिज होल डेडिकेशन टूवर्ड्स दिस आर्ट. तो मुझे लगता है कि आज ये इसका जो सेलिब्रेशन हो रहा है बींग अ पार्ट ऑफ दिस इज़ मेकिंग मी वेरी स्पेशल. और ये मूवी बहुत अच्छी फेयर करे दैट आई विल वॉन्ट. और इसका मतलब बॉक्स ऑफिस में एकदम चांद चांद लग जाए आई विल वॉन्ट बिकॉज दिस प्रोडक्शन इज़ लाइक माई होम प्रोडक्शन क्योंकि आई कंसिडर दिस एज माई होम प्रोडक्शन. एंड तो आज आई होप बापीदा इज़ वॉचिंग वेर एवर ही इज़ फ्रॉम हेवन एंड आई थिंक वी हैव ऑल गॉट हिज ब्लेसिंग्स नाउ. विथ हिज ब्लेसिंग्स दिस मूवी विल बी अ बिग हिट. और हमारी जो फिल्म है वो भी हम चाह रहे हैं कि और भी अच्छा करें, और भी लोग देखें, और भी लोग चर्चा करें इसके बारे में. एंड आई थिंक दिस विल एक्चुअली टेक द नेक्स्ट स्टेप फॉरवर्ड. या जन्मेजय हैज़ डन अ फैंटास्टिक जॉब एंड आई थिंक एज अ न्यूकमर ही वॉज वेरी फ्लेक्सिबल. और आई थिंक इज अ डायरेक्टर्स एक्टर, जैसे भी डायरेक्टर बोल रहा था ही वॉज परफॉर्मिंग. और हमारे साथ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग केमिस्ट्री है इस फिल्म में एंड आई थिंक वी हैव डन सम वेरी डिफिकल्ट सीन्स टुगेदर एंड ऑल्सो वेरी लॉट ऑफ फन सीन्स. मिला के सब मिला के आई थिंक द मूवी हैज़ कम आउट रियली नाइस. और हम डेफिनेटली हमारी जो डायरेक्टर है ललन जी उनको बहुत ही दाद देंगे इसके लिए. एंड ऑफकोर्स आवर प्रोड्यूसर्स गोविंद जी, रेमा जी एंड द होल क्रू हु हैज़ बीन देयर. और हम लोग एक बहुत ही फैंसी लाइक फेरी टेल जैसा शूटिंग किया. इट वॉज लाइक लॉट ऑफ गुड मोमेंट्स. ऑब्वियसली वी हमारे लिए ये बहुत ही एक ब्यूटिफुल जर्नी रहा. And Anumita is also there. Yes, I was just going to say that yeah. You know the entire task will be complete. Anshul, please join. Come. Anumita has also performed very well. I think we have done. Yeah, my debut movie was with you.
आज आप पपिता की आए फिल्म स्क्रीनिंग के लिए, प्लस योर कास्ट इज आल्सो हियर, योर फिल्म इज आल्सो रिलीज शॉर्टली, व्हाट वुड यू लाइक टू सी? बहुत अच्छा लग रहा है. फर्स्ट ऑफ ऑल यू नो पपिता का बहुत इम्पॉर्टेंट एंड लास्ट प्रोजेक्ट था ये, और उनका बहुत मन था कि ये मूवी रिलीज़ हो जाए, और आज ये बहुत खुशी की टाइम है दैट यू नो वी आर रिलीजिंग दिस फिल्म. सो आई वांट टू कंग्रेचुलेट गोविंद बंसल सर, रिमा दीदी एंड द होल कास्ट एंड क्रू एंड द होल फैमिली, एंड या दैट्स इट. एंड आवर मूवी इज़ ऑल्सो कमिंग, सो या माय को एक्टर्स आर देयर, सो या. बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस है, हमने बहुत सबने बहुत मेहनत किया, वी ऑल हैव गिवन आर 100% एंड इट्स अ ब्यूटीफुल स्टोरी, एंड सबने बहुत अच्छे से काम किया, सो आई रियली होप दिस मूवी विल डू रियली गुड. मैं आपके लिए जरूर स्पेशल होगा, टू ब्यूटीफुल वुमेन एंड यू दी एक्टर फिल्म, व्हाट वुड यू लाइक टू से? अच्छा लगा मुझे, स्पेशल है सब कुछ. First film yeah, laga nahi aata first effort first film. So wish you all the best. Thank you so much. Thank you. मपिता को हम जरूर मिस कर रहे हैं. आपके गाने इस फिल्म में रहे जो बहुत बहुत ही अच्छी मेमोरी, वी ऑल जस्ट हर्ड इट. क्या कहेंगे आप आज फिल्म? बहुत खुशी है कि मपिता के हर एक फिल्म में मेरा गाना होता ही था, या तो गाने होते थे या गाना होता था. तो बपिता मुझे कहते थे कि तुम मेरी सिंगर ही नहीं हो, तुम मेरी असिस्टेंट हो. तो वो बहुत प्यार करते थे, इतने प्यारे इंसान, इतने प्यारे दादा. तो अब ये बहुत अच्छी बात है, क्रेडिट जाता है रेमा को और गोविंद को कि वो लोग आशीर्वाद है दादा की. जो ड्रीम थी फिल्म रिलीज़ हो, म्यूज़िक आगे आए, फिल्म आगे आए, वो ये लोग पूरी कर रहे हैं, तो बहुत अच्छी बात है. और दादा के नाम पे कुछ भी हो, मेरा होना ज़रूरी है क्योंकि उसके बिना मेरा. तो रीमा ने मुझे बताया ऐसा ऐसा, तो मैंने बोला बिल्कुल सवाल ही नहीं उठता, मैं तो आऊँगी ही, डेफिनेटली आऊँगी. और मुझे खुशी है कि आज दिस मूवी इज सींग द लाइट ऑफ द डे, द म्यूज़िक इज सींग द लाइट ऑफ द डे, लोग सुनेंगे गानों को. बपिता नहीं है लेकिन उनकी खुशबू, उनका संगीत सब चारों तरफ फैला हुआ है, और ये और गाने, नए गाने लोग सुनेंगे उनके. कुछ आपकी मेमोरी जो उनके साथ करेंगे बपिता के साथ? बपिता के साथ सब कुछ, ये तो सालों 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 की हमारी हमारा एसोसिएशन था. और सबसे बड़ी बात है बपिता वॉज नॉट ओनली अ कंपोजर फॉर मी, वो मेरे लिए फैमिली मेम्बर थे, और वो भी हम मुझे भी बोलते थे कि तुम तो मेरी फैमिली हो. और मैं ही नहीं, मेरे सारे फैमिली मेम्बर और उनके सारे फैमिली मेम्बर, हम लोग इतने घुले मिले हुए थे और घुले मिले हैं अभी भी. और हम लोग तो हमेशा ही फैमिली बन के ही रहेंगे, दादा के रहते और दादा के नहीं रहते भी, हम लोग एक ही फैमिली हैं और हम लोग हमेशा ऐसे रहेंगे. तो और सबसे ईजी गोइंग म्यूज़िक डायरेक्टर थे दादा, मतलब उनके साथ काम करने में कोई स्ट्रेस नहीं होता था. वो बोलते थे अपने हिसाब से गाओ, तुम तो मेरी असिस्टेंट हो, तुमको पता है कैसे गाना है, ये मेरी ट्यून है, तुमको पता है कैसे गाना है, असिस्टेंट डाल का हाँ, गाओ नीचे नीचे मौतन गाओ, तुम इतना मौतन गाओ कि चुपाते हो बिना. तो मैं भी उनके रिकॉर्डिंग में बहुत रिलैक्स रहती थी, और हंसी खुशी काम होता था, और मजाक मस्ती भी होती थी. बहुत ही स्वीट इंसान थे दादा, मतलब मैं जितना बोलूँ उतना कम है, और बहुत याद आते हैं, बहुत याद आते हैं. गाना गुनगुनाएंगे अब पहले, कौन सा गाना है क्या अभी उन ऐसे तो या पपीता का कोई भी गाना जो आपने साथ में कभी किया? सावने सलोने तेरी मीठी मीठी बातें कर दिया तूने, मेरा प्यार में जीना मुश्किल हो. सावली सलोनी तेरी झील सी आँखें, इनमें न जाने कहाँ हो गया है मेरा दिल. क्या आपको लगता है कि बपिता का स्टाइल और बपिता जैसा गाना अभी दुनिया में कोई ऐसे है जो? नहीं है और आएगा भी नहीं दादा, बस यूनिक. किस तरह के इंसान थे आप मिलते थे, कैसे कोई मोमेंट बताएंगे आप गाने के दौरान? हाँ बहुत है, वही तो मैं बताई तो रही थी आपको कि बहुत
हंसते खेलते गाना हो जाता था. और दादा को अगर कभी बोलो दादा ये लाइन ऐसे, कोई बात नहीं तुम ऐसे गा लो इसको, मतलब कोई इनके चेहरे पर कभी शिकन नहीं होती थी, हमेशा स्माइल होती थी. और मतलब उनके घर में, उनके फैमिली में कोई भी ओकेजन हो, दुर्गा पूजा, लक्ष्मी पूजा, गणेश पूजा, सरस्वती पूजा जो भी, इसमें फर्स्ट दीदी है हमेशा बोलते थे अलका आना है पूजो अच्छे बाड़ी थे. तो कभी ऐसा नहीं होता था कि उनके कोई भी ओकेजन में मैं पार्टिसिपेट ना करूं, या उनके घर में कोई भी गैदरिंग हो और मैं ना जाऊं. जैसा कि मैंने कहा फैमिली मेम्बर, फैमिली उनकी फैमिली मेरी फैमिली है. आप दुर्गा पंडाल में क्या दादा की लगाया जाएगा फोटो वगैरह? हाँ ऑफ कोर्स, वो तो है ही. वो और मुखर्जी ब्रदर्स ने शुरू किया था नॉर्थ बॉम्बे. उनके पेरेंट्स और हमारे दादा दादी वो द फर्स्ट बंगालीज हु स्टार्टेड नॉर्थ बॉम्बे दुर्गा पूजा. तो आज 75 प्लस ईयर्स हो गए हैं. तो अभी तो चलो गुरुजन लोग ने तो सब चले गए, पर अभी हम जनरेशन तो है ही. और दादा तो ये पूजा में मतलब बच्चे से बड़े हुए हैं, और अभी तो वो पूजा माँ की कृपा से आशीर्वाद से इतना बड़ा हो गया दुर्गा पूजा. और अभी हमारे जनरेशन आर टेकिंग फॉरवर्ड. और पप्पा बहुत ही एक्टिव है एंटरटेनमेंट में, तो वो ही पूरा करता है हर टाइम, हर साल सिंगर्स लाना और ये करना. अभी भी अमेरिका में है तो उसने ही सबको करके दिया. मैं बोलना चाह रही थी अभी पापा का एक मैंने गाना गाया कंपोज किया हुआ. तो बपिदा का ट्रेडिशन पापा ले जाएगा आगे, और रेमा तो है ही. और स्वास्तिक पूरा फैमिली म्यूजिकल फैमिली है. दादा की लेगेसी चलती रहेगी जन्मों जन्मों तक. बस आप लोग का आशीर्वाद है. तो आशीर्वाद. हाँ ऐसे तो दो तीन नहीं प्लान ही आ रहे हैं लोग प्रपोजल लेके. तो हम अभी बात कर रहे, अभी डेढ़ साल ही हुआ है, तो थोड़ा बहुत हम लोग भी अभी स्लोली स्लोली एक बाहर तो नहीं आ पाएंगे, पर वी द शो मस्ट गो ऑन. दादा ऑलवेज बोलते थे द शो मस्ट गो ऑन. कुछ भी हो जाए चलना चाहिए काम, रुकना नहीं है. तो ऐसे तो बहुत प्रपोजल्स आए हैं बायोपिक के लिए, तो वो लोग अभी भी उन्होंने शुरू कर दिया ऑलरेडी पूछना, ये करना म्यूजिशियन से, फैमिली से, वो तो बहुत जल्दी हम लोग यू नो वील पुट इट ऑन फ्लोर वेरी सून, वेरी सून. My dada was so passionate about his music and everything, so I'm sure dada will be very happy from there today. Aur bahut acha lag raha hai ki hamare liye, you know, it's a very good moment that, you know, we are here and we're remembering him and we are just releasing his film. So yeah, it's a great great thing. Any memory of yours with him? Yes, बहुत सारे memories है actually. मुझे याद है मैं बहुत उनके घर पर जाती थी, और कोई भी पूजा में जैसे काली पूजा होता था, दुर्गा पूजा, लक्ष्मी पूजा, तो हर पूजा में उनके घर पर जाना और सबके साथ मिलना. सो बापिदा के साथ बहुत memories है. एंड ही इज़ दैट यू नो दैट चार्मिंग स्माइल एंड सबके साथ कैसे ही सो डाउन टू अर्थ. तो यू नो ही मतलब उनका जो एक होता है ना उनका स्माइल, सो दैट इज़ लाइक वेरी पीसफुल. तो दादा को तो हमेशा याद करते हैं हम सब. थैंक यू सो मच. अभी तक स्टिल कान बिलीव दादा इज़ नो मोर बापी लहरी, क्योंकि ये पूरी दुनिया में आई थिंक ऐसा इंसान मैंने तो मेरी लाइफ में नहीं देखा. सबसे ज़रूरी है ही इज़ अ लेजेंड एंड ही इज़ अ फैंटास्टिक ह्यूमन बींग. और आज बहुत अच्छा लग रहा है जो बापिदा के सबसे चहे थे, एकदम बहुत प्यारा जो गोविंद बंसल जी, उनकी जमाई एंड रेमा लहरी, बापा लहरी,
स्पेशली रेमा जो ये लेगेसी को आगे लेके जाने की जो इनिशिएटिव लिया है, तो दिस इज़ अ फैंटास्टिक. आई एम मेरे तो एकदम लास्ट 25 इयर्स बॉम्बे में जितना जो भी काम किया है मैंने, शोज किया, डायरेक्शंस, प्रोडक्शन, मेरे एनजीओ, सब जगह में दादा शामिल है. क्योंकि बप्पी लहरी नए लोगों को, न्यू कलाकारों को भी बहुत इंस्पायर करते थे और मैं उनकी एकदम फैमिली मेम्बर रह चुकी हूँ. तो इट्स वेरी वेरी ग्रेट मोमेंट फॉर अस जो आज ये फिल्म रिलीज हो रहा है और दादा के जो आवाज़ क्रिएशन, ये हम लोग सब मिलके इसको एकदम जिंदा रखेंगे और दिल पे दादा हमेशा रहेगा. बप्पी लहरी जैसा इंसान और लेजेंड कभी और आगे होगा कि नहीं, आई थिंक आई हैव रियली डाउट. ही इज़ गॉट एंड आई रियली बहुत अच्छा लग रहा है जो रेमा ने याद करके दादा को, दादा जिन जिन को प्यार करते थे, जिनको सपोर्ट करते थे, हमेशा जैसे बुलाते थे उनके घर पे, सबको याद करके आज इस मोमेंट पे बुलाया. आई वॉज इन कलकत्ता बट रेमा ने याद करके ये चीज़ को आगे लेके जा रहा है. दैट्स अ फैंटास्टिक. थैंक यू वेरी मच एंड बप्पी लहरी जी ऑलवेज रिमेन इन आवर हार्ट. ये आउटफिट पहनकर पूरा गोल्ड, विच दादा एक्चुअली बिलीव्स इन वेयरिंग गोल्ड, आई हैव ड्रेस्ड फॉर द ओकेजन. तो मे दादा सोल रेस्ट इन एवरलास्टिंग पीस. और मुझे कुछ गाना गुनगुनाया उनके लिए एज अ ट्रिब्यूट. चिरोदिनी तुमि जे आमार, जुगे जुगे आमी तुम्हारी याद आ रहा है तेरा प्यार. मे हिज लेगेसी लिव ऑन एंड ऑल हिज विशेज वॉट एवर ही हैड एक्चुअली थॉट अबाउट in terms of songs and films, his daughter Reema and his son keeps it on, and Bappida forever. Thank you so much. Thank you.